वेलकम टू FRP टेक्निकल सॉल्यूशन ऑफिशियल। आज इसकी FRP बाईपास करेंगे। नेक्स्ट इधर स्किप कर देते हैं। नेक्स्ट इधर फिर स्किप। नेक्स्ट स्किप यूज नाउ। ये देखो इस पर FRP लगी हुई है। चलो इसको फिक्स करते हैं आज। नेक्स्ट इधर फिर स्किप करते हैं। एक्सेप्ट। नेक्स्ट इधर हमने स्किप नहीं करना। ऐड फेस। इधर कोई भी हमने लॉक लगा लेना है। हम बैटन लॉक लगा लेते हैं। L। इधर कुछ भी टाइप कर लें। डन कर देते हैं। ओके। इधर इसको कैंसिल कर देते हैं क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं इसकी। एक बार लॉक लगा के चेक कर लेंगे कि लॉक लग गया। ये देखो लॉक लग गया। अभी इधर से हम बैक चले जाते हैं। इधर से इस पर हम कोई भी वाईफाई कनेक्ट करेंगे। ये वाईफाई कनेक्टेड हो गई। नेक्स्ट डोंट कॉपी। इधर वही हम पैटर्न लगा देंगे। इधर कुछ देर वेट करना पड़ेगा। थोड़ा सा और वेट बस। कुड नॉट साइन इन। कोई बात नहीं, एक बार फिर कर लेते हैं। शायद को नेटवर्क का इशू आ गया था इसलिए इतनी देर लग गई। ये तो स्किप आ गया। इसकी FRP बाईपास हो गई। इधर स्किप कर लेते हैं हम। चलिए शुरू करते हैं अभी। सॉरी कस्टमर आ गया था। स्किप। इधर हमने स्किप ही कर देना है क्योंकि हमारा FRP करना था, बस वो हो गया। ये देखो FRP बाईपास हो गई।